सहित प्राकृतिक आपदाओं की परिकल्पना करते हुए आज प्रदेश भर में मॉक ड्रिल किया गया। जगह जगह जिलों में मॉक ड्रिल किए गए, जिनमें सभी विभागों के कर्मचारी, अधिकारी व सामाजिक कार्यकर्ता मौजूद थे। जैसे ही सायरन बजे तभी बचाव पक्ष के लोग वहां मौके पर पहुंच गए। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां, एम्बुलेंस, सेवा दल, स्वास्थ्य विभाग, बिजली विभाग व अन्य जरूरी वस्तुओं को लेकर के मौके पर पहुंचे। आपदा में पीड़ित लोगों को बचाव का कार्य शुरू हुआ। लोग आश्चर्यचकित रह गए। कई स्थानों पर तो हालात ऐसे हो गए थे कि देखते ही लोगों को ऐसा लगा कि ये बड़ी आपदा आ गई है। मगर धीरे धीरे जब लोगों को समझ में आया तो लोगों की सांस थम गई थी। लोगों को जैसे ही समझ में आया तो लोगों को यह महसूस हुआ कि ये तो एक अभ्यास है। लेकिन देर रात तक लोगों में यही चर्चा चलती रही। अधिकारियों का कहना है कि यह अभ्यास प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए किया गया है, ताकि कोई भी आपदा आने पर सचेत ढंग से कार्य किया जा सके और लोगों की जान माल की सुरक्षा की जा सके। परिकल्पना की थी, जिसमें पूरे करनाल जिले में 6 जगह मॉक ड्रिल जो है आयोजित की गई और जैसा एक्चुअल एक कैंप में होना चाहिए उसी तरह की आज हमने रिस्पांस यहाँ देखा। इंद्री में एक WJC पे ब्रिज गिरने की परिकल्पना की गई, घरौंडा में एक इंडियन गैस बॉटलिंग प्लांट में आग लगने की और इसी तरह लगभग 35 से 40 जो है इंजर्ड की एग्जैक्ट रिपोर्ट अभी चल रही है। करण गेट में यहाँ पे मॉक ड्रिल कंप्लीट हो गई है, बाकी जगह चल रही है। कुछ इसमें हमें सीख भी मिली है जी। देखिए अलग अलग जगह, क्योंकि ये परिकल्पना में हमने किसी को भी पहले से आने के लिए नहीं बोला था 10 बजे आज हमने किसी भी मोबाइल फ़ोन का प्रयोग ना करके केवल पुलिस वायरलेस सेट का ही प्रयोग किया, क्योंकि जब भूकंप आता है तो हो सकता है मोबाइल सर्विसेज भी अफेक्टेड हो। तो जो इसमें कमियां रही हैं वही इस मॉक ड्रिल का उद्देश्य है कि हम उसको सुधार सकें। आज न्यूज टीम की रिपोर्ट। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।